हेलो दोस्तों, आज हम लोग माइक्रो ओवन में चिकन मलाई टिक्का बनाएंगे। इसके लिए हम लोगों ने बोनलेस चिकन ले लिया है। ये आप लोग देख सकते हैं कि इतना क्यूब पीस में ये कट कर लिया है। अभी इसमें हम लोग मैरिनेशन के लिए कुछ चीजें ऐड करेंगे। टेस्ट के हिसाब से आप लोग सॉल्ट ले लें। उसके बाद हमने ब्लैक पेपर पाउडर यूज करूंगी। ये ब्लैक पेपर पाउडर सेंट बहुत ज्यादा अच्छा आता है, तो ब्लैक पेपर पाउडर आप लोग यूज करें। इसमें ग्रीन चिली भी आप ऐड कर सकते हैं, पर मैं भी ग्रीन चिली ऐड करूंगी। इसके बावजूद मैं ये ब्लैक पेपर पाउडर इसके साथ ऐड किया। अभी मैं लेमन जूस दूंगी। ये 1 पीस लेमन जूस है। जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली पेस्ट है, ये मैं इसके ऊपर दे रही हूँ। अभी हम लोग फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे इसमें। अभी इसके ऊपर मैं दही यूज कर रही हूँ। लास्ट में मैं इसमें ये धनिया लीफ जो है इसको इसमें दे रही हूँ। ये मैं अभी ऑयल नहीं यूज करूंगी। ऑयल देने से क्या होता है कि ये जो मैरिनेशन का प्रोसेस है ये डिले हो जाता है, तो मैं ये सब चीजों को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लूंगी। मैंने ये जो चिकन है इसको धो के इसमें टिश्यू से मैंने इसको पोंछ लिया था, क्योंकि वाटर नहीं रहना चाहिए इसमें। ये सभी अच्छी तरह से आप लोग इसी तरह से मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिक्स्ड हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। मैं अभी इसको 1 आवर के लिए मैं इसको रख दूंगी। आप लोग चाहे तो हाफ एन आवर जल्दी हो, पर 1 आवर तो रखना ही है। उससे थोड़ा टाइम आप लोग ज्यादा करके भी रख सकते हैं। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि 1 आवर के बाद मैंने ये रेफ्रिजरेटर से निकाल लिया। इसका बहुत अच्छा स्मेल आया है। मैं अभी इसको मैंने ये जो स्टिक है इसको थोड़ा वाटर में रख के इसको थोड़ी देर के लिए भिगो लिया है कि माइक्रो ओवन में देने से ये नहीं जल जाए, इसलिए। इसको पहले मैं ये मल्टी कुक तवा में थोड़ा सा बटर देके इसको अभी कुछ देर के लिए मेरा ओवन भी प्री हीट हो जाएगा और ये बटर भी मेल्ट हो जाएगा, तो मैं इसको अभी माइक्रो ओवन में रख दूंगी। मैं ये 180 डिग्री में इसको प्री हीट करने के लिए मैं छोड़ देती हूँ। और इसमें हम लोग अभी ये गरम मसाला मैं दे रही हूँ। अब इसमें ऑयल दे देंगे। 1 टेबल स्पून। इसको
अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। मैं अभी मल्टीकुक तवा को निकाल लिया है। अभी इसके ऊपर मुझे इसमें घिंजी नहीं करना है। मैं इसको ऐसे तरह से ही इसको माइक्रोवेव में पकाऊंगी और मैं इसके ऊपर से ये जो मेरा मसाला है इसको मैं ऊपर से थोड़ा दे रही हूँ। तभी मैं इसको माइक्रोवेव के अंदर एक लो रैक के ऊपर मैं इसको दे रही हूँ। ये मैं माइक्रोवेव का जो ग्रिल मोड है, ग्रिल मोड में इसको पकाऊंगी। ग्रिल मोड में देके मैं स्टार्ट कर रही हूँ। मैं इसको 10 मिनट्स के लिए छोड़ दूंगी। ये 10 मिनट्स में देके स्टार्ट कर रही हूँ। आफ्टर 10 मिनट्स के बाद मैं इसको ओपन करके देख रही हूँ। ये इसको फ्लिप करना है। अभी ये ट्रे को मैं बाहर लेके मैंने इसको फ्लिप करके उसके बाद मैं फिर से इसको लो रैक पे ही 10 मिनट्स तक और भी पकाऊंगी। उसके बाद मैंने हाई रैक पे देके ये स्मोक फ्लेवर आने के लिए मैं 5 मिनट्स तक इसको भी पकाऊंगी। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का ये चिकन मलाई टिक्का कुक होके रेडी हो गया है। मैंने इसको कुक किया है 25 मिनट्स में। मैंने पहले 10 मिनट्स दिया, उसके बाद मैं फ्लिप करके और भी 10 मिनट्स दिया और थोड़ा ये चारकोल का कलर आने के लिए मैं हाई रैक पे रख के इसको और भी 5 मिनट्स तक कुक किया। ये मेरा चारकोल माइक्रोवेव है हम लोगों का, तो मैंने इसको चारकोल का जो स्मोक फ्लेवर है इसमें मैंने नहीं दिया। इसको हम लोगों ने ये तो मेरा माइक्रोवेव का ही ऐसा काम है, तो वो इस तरह से ही हो गया। तो मैं इसको हाई रैक पे रख के इसको और भी 5 मिनट तक मैंने कुक किया है। मैंने इसको घर पे बनाया हुआ मायोनीज के साथ सर्व किया है। ये मायोनीज कैसे होता है ये भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। ये आप लोग घर पे बनाइए, खाइए। ये बहुत ही अच्छा स्टार्टर है। आपको ये कैसा लगा, ये अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। थैंक यू। बाय बाय दोस्तों।